हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका कुकिंग विद अनु में। और आज हम बनाने वाले हैं एकदम चटपटी ऐसी बची हुई रोटियों से नाश्ता। तो सबसे पहले यहाँ पर हम लेंगे बची हुई रोटी। मैंने यहाँ पर 5 से 6 यहाँ पर रोटी ली है। उस हिसाब से 2 मैंने यहाँ पर उबले हुए आलू लिए हैं। अब उसे यहाँ पर अच्छे से थोड़ा सा मैश कर देंगे और उसे यहाँ पर हम रख देंगे साइड में। अब यहाँ पर लेंगे हम तवा, उसमें डाल देंगे तेल। तेल गरम हो जाएगा तब इसमें हम डालेंगे जीरा, हींग, हल्दी और प्याज। एक मैंने यहाँ पर बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, थोड़ा सा उसे सौटे कर देंगे। अब यहाँ पर लेंगे एक बारीक कटा हुआ कैप्सिकम, लाल मिर्च, धनिया पाउडर, स्वाद अनुसार नमक, गरम मसाला, रेड चिली, ग्रीन चिली और केचप। और इसे हम थोड़ा सा यहाँ पर सौटे कर देंगे। यहाँ पर सब्जियों को हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, थोड़ा सा कच्चा पक्का यहाँ पर रखना है। अब उसमें हम डाल देंगे आलू। तो आलू को यहाँ पर मसालों के साथ सबसे पहले अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर उसे थोड़ा सा यहाँ पर मैश कर देंगे ताकि अंदर कोई आलू का लम्स ना रहे और एकदम सॉफ्ट ऐसा मावा यहाँ पर बनकर हो जाए तैयार। तो इसी तरह से हमें थोड़ा सा इसे मिक्स कर देंगे। अब यहाँ पर हम डालेंगे फ्रेश धनिया। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा फ्रेश धनिया डालकर गैस को यहाँ पर हम कर देंगे बंद और थोड़ी देर के लिए उसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब यहाँ पर हम लेंगे एक रोटी। सबसे पहले यहाँ पर हम धनिया की चटनी लगा देंगे। तो थोड़ा सा यहाँ पर चटनी थोड़ी सी स्पाइसी हो तो ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो इसी तरह से हमें रोटी में सबसे पहले चटनी लगा देनी है। उसके बाद ऊपर से थोड़ा सा मावा इसी तरह से रोटी में फैला देना है। अब यहाँ पर ऊपर से हम डाल देंगे चीज़। तो चीज़ यहाँ पर अपने हिसाब से आप कम और ज़्यादा कर सकते हो, जिस तरह से आपको पसंद हो उतना यहाँ पर आप चीज़ डाल सकते हो। और एक साइड से इसे हम यहाँ पर कर देंगे फोल्ड। तो इसी तरह से हमें सारी रोटियाँ बनाकर कर देनी है तैयार। अब यहाँ पर हम लेंगे एक तवा। तो सबसे पहले ऊपर हम लगा देंगे बटर और उसमें जो फोल्ड करके हमने रोटी रखी थी उसे यहाँ पर तवे में रख देंगे। तो जब तक ब्राउन कलर की ना हो तब तक हमें दोनों तरफ से पलट पलट के बारी बारी उसे सेकना है। जब उसे ब्राउन कलर की हो जाए तब हमें यहाँ पर फिर से पलट देना है। तो इसी तरह से धीमी आंच पर हमें 2 से 3 बार इसी तरह से पलट पलट के सेकना है ताकि रोटियाँ और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाए और खाने में और भी ज़्यादा अच्छी लगे। तो इसी तरह से हमें उलट पुलट करके दोनों रोटियों को सेकना है। तो दोनों ब्राउन कलर की हो गई है, अब उसे यहाँ पर हमें निकाल देना है। तो इसी तरह से हम उसे सर्व कर देंगे। इसे आप केचप के साथ या धनिया की चटनी के साथ लेंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हो कि एकदम मावा से भरपूर और ऊपर से उसके चीज़। तो ये और भी ज़्यादा चटपटी और टेस्टी बनने वाली रेसिपी आपको और भी ज़्यादा अच्छी लगेगी। तो अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो आप प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, प्यारे प्यारे से कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। थैंक यू।